मोबाइल रिपेयरिंग वालों का सबसे बड़ा अगर दुख है तो वो है उनके किसी रिलेटिव का या फिर किसी दोस्त का मोबाइल रिपेयरिंग करना। अक्सर क्या होता है कि अपने दोस्त का या फिर किसी रिलेशन वाले का वो फोन रिपेयर करके देते हैं और अक्सर क्या होता है कि वो लोग पैसा बाकी लगा लेते हैं, कुछ पैसा दे देंगे या फिर पूरा ही बाकी लगा देंगे और उसके बाद क्या होगा, दूसरे तीसरे दिन ही उनका फोन खराब हो जाएगा। मतलब खराब होना ही है, अगर आप रिलेशन का या दोस्त का मोबाइल बना रहे हो तो खराब होना तो बिल्कुल तय है। और जब खराब हो जाएगा तो एक तो पहले ही पैसा नहीं मिला, उसको फिर